नमस्कार साथियों, अभी हम जा रहे हैं टायर लेने। आप सभी हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा। ट्रैक्टर का टायर दिखाऊंगा सभी कंपनी का। तो बड़े भाई गिरन टायर सर्विस के दुकान में आप सभी आने का प्रयास करें। बहुत सस्ते दामों में टायर मिलता है गिरन टायर सर्विस के दुकान में। आप सभी इंस्टाग्राम पर गिरन टायर फॉलो करिए, आप सभी को दुकान का सब सीन दिखेगा एक ही एक। तो यह है बाईपास। मेहंदीपुर जा होना, इधर से रास्ता बंद है, इधर से रास्ता बंद है। गांव में से जाएंगे। आप सभी को हम एजेंसी दिखाते हैं। यहाँ पर पुराने ट्रैक्टर है ना, वो मिल जाते हैं। मेहंदीपुर अड्डा बाईपास के बगल में गढ़शंकर रोड नमशहर। देखिए ट्रैक्टर है, आप सभी को चाहिए तो आगे ले जा सकते हैं। थोड़ा धीरे हो जाते हैं। इधर भी लैंड है, कबोटा कंपनी का यहाँ एजेंसी है। ये सभी बिकाऊ है ट्रैक्टर। ये आ जाते हैं मैसी कंपनी एजेंसी, उनके बगल में महिंद्रा का है। ये देखिए महिंद्रा। अभी हम जा रहा हूँ टायर लेने गोदामों में। हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा। सिंह सिंटू चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। टायर ब्लॉग, फार्मिंग ब्लॉग, ट्रैक्टर ब्लॉग आते रहते हैं हमारे चैनल पे। गांव है मेहंदीपुर। हमारा नाम हुआ सिंटू कुमार मंडल। हम बिहार से रहने वाला हूँ। ब्लॉग अभी जो बना रहा हूँ ये पंजाब से बना रहा हूँ। तो आप सभी आने का प्रयास करें नवांशहर जिला गिरन टायर सर्विस के दुकान में टायर खरीदने। आप सभी को हम टायर दिखाएंगे। अभी ब्लॉग में बने रहिए और टायर पे जो कुछ लिखा होगा हकीकत में वो दिखाएंगे। टायर साइज होगा 16/9/28 अलायंस कंपनी का R1W ट्यूबलेस टायर रेडियल। बिल्कुल नया टायर लेने जा रहे हैं। ग्राहक आ चुका है दुकान पे और दुकान में जो टायर रखे हुए थे वो दूसरे ट्रैक्टर में फिटिंग हो गए हैं। स्टूडिंग में आ जा भाई जी, तू आ जा। अभी हम ड्राइवरिंग भी कर रहा हूँ। आप सभी को व्यू कर रहा हूँ। बात पूरा करें, जब भी वीडियो देखें पूरा देखें। आप सभी को कुछ जानकारी मिले तो वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद होगा आपका, आप सभी का। पब्लिक का प्यार चाहिए। हमारे ब्लॉग में बने रहिए। सिंह सिंटू चैनल में टायर ब्लॉग, फार्मिंग ब्लॉग आते रहते हैं। वाला हूँ, बने रहिए। इधर नमशहर एरिया में धान खेती, गन्ना खेती, मटर का खेती, मक्की उनका भी खेती बहुत ज़्यादा होते हैं। इधर का मिट्टी भारी है, रेतली नहीं है, चिकनी मिट्टी है।
अभी हम गाड़ी में टायर लोडिंग करेंगे, आप सभी को सबसे पहले ब्लॉग में दिखाएंगे, फिर टायर लोडिंग करेंगे। देखिए कमादी कितना अच्छा है। ये हमारे मालिक का है, गिरन फार्म। यूट्यूब पर सर्च मारिए गिरन फार्म, उनका प्रोफाइल खुल जाएगा, आप सभी वीडियो देखें। ये वाला धान हमारे मालिक का है, ये मकई नहीं है, मकई किसी और का है। धान इधर पकने वाला है, मटर का खेती शुरू हो जाएगा 1 महीने के बाद बिजाई। तो आप सभी को हम दिखाएंगे कैसे यहाँ पर मटर का खेती होता है। मटर बहुत लगते हैं। देखिए धान पकने वाला है, बस पहुँचने वाला हूँ वीर जी। आप सभी हमारे ब्लॉग में बने रहिए। हम आप सभी का टाइम भी वेस्ट कर रहा हूँ टायर दिखाने के चक्कर में। आप सभी को टायर चाहिए तो आके लीजिए, गिरन टायर सर्विस की दुकान में सस्ते दामों में मिलेगा टायर, सभी कंपनी का और सभी डिज़ाइनों में। जो रिम मिलते हैं ना, यहाँ कंपनी का ही रिम मिलते हैं। आप सभी को रिम चौड़ा करवाना हो, 710 नंबर, 600 नंबर, 500 नंबर रिम चाहिए तो आके लीजिए, गिरन टायर सर्विस की दुकान में मिल जाएंगे। ये है अपना शेड, यहाँ पर है टायर। बड़े भाई हम यहाँ से घूमेंगे अभी। बोल चाबी निकाल मामा जी। पहुँच गए हैं। ये वाला खोल दे फटाफट। अब गाड़ी दिखाते हैं गिरन का। ये है गाड़ी पिकअप, इनमें टायर लोडिंग होगा, अलायंस कंपनी का। मामा जी लोग नहीं खोल रहे हैं, खोल दे फटाफट। टायर दिखाएंगे हम, अलायंस कंपनी का R1W 2+ टायर दिखाएंगे, 16/9/28। रेडियल टायर का ग्रिपिंग बहुत ज़्यादा होता है। तो रेडियल टायर है ना, कभी स्लिप नहीं करता है। लोग को साइड कर दे, नहीं टायर के नीचे आ जाएगा। नमस्कार साथियों, अभी हम टायर दिखा रहा हूँ आप सभी को 16/9/28। इनके ऊपर जो कुछ लिखा होगा वो हम दिखाने का आप सभी को बहुत प्रयास करता हूँ। देखिए हम दुकान से चल कर आया हूँ टायर दिखाने आप सभी को। 16/9/28 लिखे हुए हैं ना, 420 85 R28। आर का मतलब डाया होता है, यहाँ से ले कनारी से लेकर एक नीचे तक। तो बड़े भाई देखिए 16/9/28 R1W 2+ रेडियल। ये सीरियल नंबर होते हैं। 31-25 जो है ना, 31 एतबार देख लीजिए कौन सा महीना जाता है, 2025 में टायर बना हुआ है। ये जो ये पीला मार्का है, ये टूटी वाला साइड चाहिए। एक साइड होता है पीला, एक साइड होता है लाल। जो लाल साइड होता है ना, टूटी के पास नहीं होना चाहिए। तो इनका गुड्डी दिखाता हूँ। डिजाइन देखिए कितने अच्छे हैं। एग्री स्टार, रुक जा अभी दिखाएंगे। एग्री स्टार अलायंस मेड इन इंडिया। टायर साइज 16/9/28 R1W टॉप मॉडल में है। 2+ रेडियल टायर है, कंपनी तरफ से ही बना हुआ है। आप सभी को दिखाते रहते हैं टायर पे क्या कुछ लिखा है हकीकत में। इनका डिज़ाइन देखें। हम गाड़ी लोडिंग करेंगे अभी। हम जीप लेकर आ रहे हैं बड़े भाई। अभी हम टायर लोडिंग करेंगे, 6 को टायर लोडिंग करेंगे R1W अलायंस कंपनी का।
और करेंगे और दो टायर और कौन करेंगे। तो साइज कितना बताइए साइज ट्रैक्टर का 28 नंबर ही है, तो छोटा है इसका थोड़ा साइज। हम गाड़ी लगाता हूँ, थोड़ा पीछे कर दे, पीछे कर दे। रखी तो है नहीं, ऐसे जाना। मामा जी बहुत मेहनत करते हैं, आप सभी को टायर ब्लॉग दिखाते रहते हैं, फार्मिंग ब्लॉग दिखाते रहते हैं, ट्रैक्टर ब्लॉग दिखाते रहते हैं। चक दे मामा जी, चक दे, वजन बहुत है, कह रहे रेडियल टायर वजन होते हैं। लिया ही है। और बड़े भाई जो टायर है ना अलायंस कंपनी का, एक गारंटी भी देता है, फुल गारंटी, खड़े पैर, अभी कट जाए फट जाए कुछ भी हो जाए अभी बदल देंगे। आप सभी कटा फटा हुआ टायर अलायंस कंपनी का लाइए, गारंटी दुकान में क्लेम कराइए, और आसानी से क्लेम होता है अलायंस कंपनी का टायर। और अलायंस का मशहूर है टायर, पंजाब हरियाणा MP UP सगरे मशहूर है, और बाहर का कंपनी है टायर। हम गाड़ी में लोडिंग कर रहे हैं, दुकान पर जाएगा माल। अगला ले, अगला तीसरा। हाँ वो जरा मर्जी ले यार, 16 ले आना, 14 का है वो। ये गाड़ी बिकती है टायर। अलायंस कंपनी बहुत बड़ा बड़ा टायर बनाता है, इंडिया का नंबर 1 टायर अलायंस कंपनी का। गिरन टायर सर्विस के दुकान में सभी कंपनी मिलता है, ये नहीं कहिए अलायंस का ही मिलता है, सभी कंपनी है, सीएड, हमारा अपोलो, अलायंस, बीकेटी, बराजा, सीएड। चलो घुमा दे, एक और 4 नंबर है। तीन हो रहा है, 6, कोई बात नहीं, 6 ले जाएंगे। एक और टायर दिखाते हैं, कटमी गुड्डी, यह है कटमी गुड्डी 1016 ट्रैक्टर का फ्रंट टायर है। इनका डिजाइन बहुत अच्छा लगता है, अलायंस कंपनी का ही है। देखिए डिजाइन 1016, ये है 12 प्लाई का, 12 प्लाई अलायंस कंपनी, मेड इन इंडिया। बोलो तरारा, जाने दे जाने दे। अरे राम, चल पर आजा। कौन डेट तू क्या देखो? हाँ इधर जा रहा है, इधर डाला रामा नहीं था। चकले चकले छड्डी ना हो ना, चकले छड्डी ना हो। चलो मामा चकले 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 चकले
दे। हाँ मुझे क्या कर घुमा दे घुमा दे घुमा। बस पूरा किया हमारे आगे कर इधर पीछे घुमा और खेच बस घुमा इतने दुआ डाले सीधा काट देते हैं, सही करके ले जाएंगे। रख दे उठावा घुमा दे घुमा उधर को घुमा जाने दे यार एक बार से घुमाना चल बस 2 4 एक और आएगा ऊपर 4 तो 6 हो जाएगा। हाँ रहेंगे कोई नहीं आया और ले वो थलेगा मतलब पहले उठी का कौन मिलेगी थले नीचे किधर कर लेना यार। हां टायर होल भी आएगा यही थोड़ो है होल लोडिंग होगा बताता हूँ कौन सा है ये लोडिंग होगा। हमारे ब्लॉग में बने रहिएगा। अभी हम काम कर रहे हैं। नमस्कार सारे भाई बहन को, आप सभी को हम जानकारी देते रहते हैं। अभी हम जाएंगे दुकान पे, किरण टायर सर्विस के दुकान पे जाएंगे टायर लेके। अब सभी फिटिंग हो जाएगा। 10 गो ट्रैक्टर आए हुए हैं आज। उठा साइड पे जाके यार साइड पे जाके ऊपर सीधा किधर झुकूंगा चक तेरे वाल नहीं चक होया सीधा कर सीधा क्या करो हेलो ये तो रोक चल बस और लिया दो टायर। वो साइज बताता हूँ कौन साइज है। ओ अंदर होना बोले टायर है अलायंस कंपनी का 360/70 R28 टायर साइज हार्न प्रो रेडियल टायर है 2+ है और ये थोड़ा ना ऊंचाई में कम है तो बुड्डी बहुत ज्यादा है। रेडियल टायर ऊंचाई में कम है तो बोले भाई अलायंस कंपनी का टायर है 28 नंबर। महिंद्रा ट्रैक्टर में एकदम फिट रहता है, चलता है। छोटे छोटे ट्रैक्टर में बढ़िया चलता है। तो मिट्टी लगा हुआ देखिए है टायर नया बिल्कुल नया। चल रखा अब किसी तरह तो रखाना ही जाना नहीं सूखे लिया हूँ ऐना करना चकूंगा था चलो ताकि यार भगवान तेरे वाल नहीं चकूं रहेगा हम जागे ना तक थोड़े थोड़ा आया एक बड़ी और आया था लिया अपना लोडिंग हो गया है 16 का
और ये 12-13 का। इसका कोई साइज का पता ही नहीं लगता कि कौन साइज है। 370 नंबर है, 60 नंबर, सॉरी 360-70 R28 टायर साइज। मिट्टी लगा हुआ है एकदम से। चल रे मामा, क्या करता तुम? मेरा भी जोर लगाओ यार। मम्मा ले, आगे भी लगता ही है, जोर लगा देना तो सारे। अरे हटो, सिंटू क्या करे? रुक जा। चल घुमा दे, चढ़ जा ऊपर। होली होली जाना बना, रस्सी है नहीं। हाँ ठीक है। यार मोरे ला दे इनू, मोरे ला दे। वो रहने दे, ओ जंप बजूगा यार। पीछे जाना, पीछे घर पे जा वहां। चल लोक लगा हम, क्या लोगिंग हो गया? फोन चकला 6 को है, 2 को है, 8 को टोटल है। 8 टायर अलायंस कंपनी का है। हमारे चैनल में जब भी वीडियो देखें पूरा देखें बड़े भाई, तभी मज़ा आता है वीडियो देखने का। अभी हम जाएंगे दुकान पे, आप सभी को दुकान भी दिखाएंगे। हमारे ब्लॉग में सिर्फ व्यू हम करते रहेंगे, आप सभी बात करें। 1016 फार्म प्रो अलायंस कंपनी टी गुड्डी, इनके ऊपर जो कुछ लिखा होगा हम बताएंगे। ट्यूब टैप अलायंस कंपनी, मेड इन इंडिया, 1016 12 PR। 12 PR का मतलब प्लाई रेटिंग होता है, 12 प्लाई का टायर है। अलायंस कंपनी का बड़े भाई, ये जीप है गिरन फार्म, गिरन टायर सर्विस नवांशहर से। हम ब्लॉग बना रहा हूँ अभी। अब हम चलेंगे दुकान पे, गाड़ी कर लेते हैं स्टार्ट। चलते हैं चार्जर लाने, फिर चलेंगे। चार्जर लेकर आता हूँ, मोबाइल का बैटरी डेड है। गाड़ी हो गए हैं अपना लोडिंग। मामा तू तो जिंदा लगाता लोग हैं, मैं आया चार्जर लेके आया। यहाँ लगा दें चंगी तरह, डबल लॉक कर दे। पैदल जा रहा हूँ दूसरे गोदाम में, वहाँ पर हमारा मोबाइल का चार्जर है, वो लाते हैं। फिर चलेंगे नवांशहर दुकान, गिरन टायर सर्विस के दुकान। आप सभी इंस्टाग्राम पे फॉलो करें गिरन टायर। यही है गोदाम। अभी हम जाएंगे, यहाँ पर गेट लगा हुआ है, अंदर में है अभी बच्चे सब। पहुंच गए हैं गोदाम में बड़े भाई। देखिए यहाँ पर भी रिम पड़े हुए हैं, टायर पड़े हुए हैं, ट्रैक्टर बहुत खड़े हैं। आप सभी को टायर चाहिए सस्ते दामों में तो आके ले सकते हैं, गिरन टायर सर्विस की दुकानों में उपलब्ध है टायर। देखिए बड़े भाई, हम चार्जर लेने आए थे। हम जो कुछ ब्लॉग में बोलेंगे बताएंगे वही हम करता हूँ, हर वक्त सच बताता हूँ। तो हम जा रहे हैं अब गाड़ी के पास, चलेंगे गिरन टायर सर्विस के दुकान में, टायर फिटिंग करेंगे।
पहुंच गए हैं गाड़ी के पास। अब चलेंगे नवांशहर। गाड़ी नंबर भी नवांशहर का ही है, PV 32। शीशा हो गया सेटिंग। बैठ गया मामा, बैठ गए हैं पीछे। हौली हौली चलेंगे हम, क्योंकि रस्सी जो है ना 2-3 दिन से गायब है। आज खरीदेंगे नया रस्सी। थोड़ा धीरे जाना पड़ेगा, गाड़ी एकदम से लोडिंग है, टायर भरा हुआ। पंजाब का एरिया दिखा रहा हूँ अभी। देखिए यहाँ पर गन्ना खेती आप सभी को बता दिए हैं, कौन कौन खेती होता है इधर। सभी फसल हो जाते हैं, बस यहाँ पॉपुलर का खेती नहीं होगा। जो पॉपुलर का पौधे हैं ना, वो उनका खेती नहीं होता, बाकी सब चीज़ का हो जाता है।